Very good morning, everyone. So in past 2 days, we were just discussing about the recommendations of Mandal Commission, that how these recommendations were implemented, how there was a nationwide protest, and how the court, the Supreme Court, intervened. And again, with some of the changes, some of the modifications, this Mandal Commission recommendation were implemented with a fresh office memorandum, right? So in all this process of passing of this recommendations, and again the announcement of this decision by the Prime Minister and so on, you must have observed that there had been a role of Parliament, right? So what the role of the Parliament was there in this entire event, that the report of the Mandal Commission, it was discussed in the Parliament. The President of India also mentioned in his speech, introductory speech in the Parliament, that this recommendation may get passed or may get implemented. And after becoming the Prime Minister, V.P. Singh, he made a declaration there in the Parliament that the recommendations are implemented, right? So the decision was not directly taken in the Parliament, but the parliamentary discussions on the report influenced the decision of the government. All right, decisions jo hai normally government leti hai, but usme all the members of the parliament play a very important role. A very common confusion which we people have, that we think that the parliament, it is a synonymous to the government. Aisa nahi hai, parliament mein ruling government bhi hai aur opposition bhi hai. Right, jo parliament hai, it consists of the ruling government also, it also consists of the opposition, right? So what happens ki jab koi aise decision lena hota hai, then the pressure is normally there on the government, right? To yahan par bhi aisa hi tha ki Mandal Commission ke time pe jo parliament thi ya parliamentary discussions the, it brought pressure on the government to act on the मंडल कमीशन. अब अगर यहां पर पार्लियामेंट, अगेन पार्लियामेंट वर्ड मींस द लोकसभा, द राज्यसभा, एंड इवन इन द लोकसभा ऑल द मेंबर्स ऑफ द रूलिंग पार्टी आल्सो एंड द ऑपोजिशन आल्सो, दिस ऑल कंसिस्ट ऑफ द पार्लियामेंट, राइट? सो हैड द पार्लियामेंट नॉट बीन इन फेवर ऑफ दिस डिसीजन, वॉज इट पॉसिबल फॉर द गवर्नमेंट to go ahead with it, right? It was not possible for the government to go ahead without parliament being in favor of this decision, right? अगर हम लोग पिछली क्लासेस में आपने जो पढ़ा हुआ है उसके बेस पर हम लोग ये कह सकते हैं कि जब तक पार्लियामेंट अप्रूव नहीं करेगी तब तक जो गवर्नमेंट है वो डिसीजन नहीं ले सकती है, राइट? सो वॉट इज द रोल ऑफ द पार्लियामेंट, जो भी डिसीजंस लिए जाते हैं उसमें पार्लियामेंट का क्या रोल होता है, राइट? व्हाई डू वी नीड अ पार्लियामेंट टू हैव द डिसीजंस? यू जस्ट नीड टू अंडरलाइन दिस, दैट एन असेंबली ऑफ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स एक्सरसाइज सुप्रीम पॉलिटिकल अथॉरिटी ऑन बिहाफ ऑफ द पीपल. ये एक तरह से आप एक इंस्टीट्यूशन होता है जो लोगों के ऊपर एक पॉलिटिकल अथॉरिटी को एंजॉय करता है, राइट? सो ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स जो है, इनका हाउस जो है, दैट इज नोन एज अ पार्लियामेंट, राइट? ये अलग अलग कंट्रीज में अलग अलग नाम से जाना जाता है. लाइक हमारी कंट्री में इट इज संसद, राइट? इन रशिया इट इज नोन एज द ड्यूमा, जर्मनी में से रिश्टैग के नाम से जाना जाता है. तो हर कंट्री में जो पार्लियामेंट है इट इज हैविंग डिफरेंट नेम्स, बट इनकी वर्किंग जो है वो सब जगह सेम ही है. इट मीन्स दे एक्सरसाइज political authority on behalf of the people, right? What are the working or what are the features of the parliament? This also you need to underline, that parliament is the final authority for making laws in any country.
किसी भी कंट्री में, किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में जो पार्लियामेंट है वो ही फाइनली लॉज बनाती है. एंड दिस टास्क ऑफ लॉ मेकिंग इज सो मच ऑफ क्रूशियल बिकॉज द ऑल द मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट आर टू बी देयर इन द फेवर ऑफ दैट डिसीजन. मेजॉरिटी मिलेगी तभी वो डिसीजन जो है वो इम्प्लीमेंट हो पाएगा. क्या वर्किंग है पार्लियामेंट्स की? ऑल ओवर द वर्ल्ड दे कैन मेक न्यू लॉज, दे कैन चेंज एग्जिस्टिंग लॉज, दे कैन अबॉलिश एग्जिस्टिंग लॉज एंड मेक न्यू वन इन देयर प्लेस. पार्लियामेंट के पास इतनी पावर होती है कि वो न्यू लॉज बना सकती है, जो ऑलरेडी लॉज बने हुए हैं उसको थोड़ा चेंज भी कर सकती है, या जो एग्जिस्टिंग या जो कोई लॉज बने हुए हैं उनको बिल्कुल खत्म भी किया जा सकता है और उनकी जगह न्यू लॉज जो है वो भी बनाए जा सकते हैं. नो डाउट एस ये जो अबॉलिशिंग ऑफ द लॉज है ये बहुत कम हमारे हिस्ट्री में देखा जाता है, लेकिन पार्लियामेंट की जो पावर है वो इतनी ज्यादा है कि मेजॉरिटी से ये कोई भी लॉ जो है वो चेंज कर सकते हैं, अबॉलिश कर सकते हैं, नया बना सकते हैं. राइट, सो दीज रिप्रेजेंटेटिव्स दे हैव सच मच ऑफ अथॉरिटी. पार्लियामेंट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड एक्सरसाइज सम कंट्रोल ओवर दोज हु रन द गवर्नमेंट. पार्लियामेंट का गवर्नमेंट के ऊपर काफी हद तक कंट्रोल होता है. राइट, एंड नॉर्मली दिस कंट्रोल इज डायरेक्ट एंड फुल एंड दोज हु रन द गवर्नमेंट कैन टेक डिसीजंस ओनली सो लॉन्ग एज दे एंजॉय सपोर्ट ऑफ द पार्लियामेंट. तो जो गवर्नमेंट है वो कोई भी डिसीजन तभी ले सकती है जब उसे पार्लियामेंट का पूरा सपोर्ट हो. डेफिनेटली कोई भी डिसीजन जो पास होना होता है उसके लिए मेजॉरिटी चाहिए होती है. राइट, तो मेजॉरिटी जो है, खाली गवर्नमेंट जो है वो अपनी मेजॉरिटी प्रूव करके कोई डिसीजन तो नहीं ले सकती है, उन्हें बाकी मेंबर्स की सपोर्ट की भी जरूरत होती है. सो इफ द अदर मेंबर्स आर नॉट सपोर्टिंग देन द गवर्नमेंट कैन नॉट टेक एनी ऑफ द डिसीजन. राइट, देन द पार्लियामेंट कंट्रोल्स ऑल द मनी दैट गवर्नमेंट्स हैव. गवर्नमेंट अपनी मर्जी से कोई भी पैसा जो है वो स्पेंड नहीं कर सकती है, चाहे कोई डेवलपमेंटल वर्क है, कोई टैक्स है, या कोई डिफेंस है, या कुछ भी अगर जहां पैसा या कुछ पब्लिक मनी जहां पे स्पेंड करना है वो तभी हो सकता है व्हेन पार्लियामेंट सैंक्शंस इट. गवर्नमेंट अपनी मर्जी से जो पब्लिक मनी है वो स्पेंड नहीं कर सकती है अनलेस इट हैज बीन अप्रूव्ड बाय द और सैंक्शनड बाय द पार्लियामेंट. तो वी कैन से कि पार्लियामेंट जो है उसकी काफी ज्यादा अथॉरिटी है, काफी ज्यादा पावर भी है. पार्लियामेंट इज द हाईएस्ट फोरम ऑफ डिस्कशन एंड डिबेट ऑन पब्लिक इश्यूज एंड नेशनल पॉलिसी इन एनी कंट्री. राइट, पार्लियामेंट जो है ये एक हाईएस्ट लेवल है डिस्कशन का, डिबेट का, जहां पर जितने भी जो पब्लिक इश्यूज हैं या जो भी पॉलिसीज बनानी हैं वो सभी इस पार्लियामेंट में ही डिस्कस होती हैं और इस पार्लियामेंट में इनके ऊपर डिबेट होता है और उसके बाद ही कोई इश्यूज जो हैं वो रिजॉल्व होते हैं. राइट, आपके लिए ये जानना जरूरी है कि जो पार्लियामेंट का सेशन होता है आफ्टर एवरी ट्राइमेस्टर, और यू कैन से कि वंस इन एवरी ट्राइमेस्टर The parliament session takes place. Trimester means 3 months. Right? So, saal mein 4 baar, 4 times a year, the parliament has its session, jahan par periodic reports jo hain wo government development programs ki li jati hain, jahan par agar government jo hai, if it fails to do any of the developmental work, then this parliament, they can ask or they can raise the issue in the parliament session. So, usse kya benefit hota hai ki jo hamare government hai, they also have such much pressure ki jab next parliament session hoga to usse pehle jo unhone pichle parliament session mein promises kiye the,
कि दिस वर्क इज टू बी डन और वी विल बी डूइंग दिस वर्क एंड सो ऑन. सो वो उनको उस टाइम पीरियड में करना होता है, अदरवाइज दे नो कि ऑपोजिशन जो है वो नेक्स्ट सेशन में इज गोइंग टू आस्क देम व्हाई द वर्क हैज नॉट बीन डन. राइट, सो पार्लियामेंट में इतनी ज्यादा पावर्स हैं और ये एक बहुत बड़ा चेक होता है हमारी गवर्नमेंट के ऊपर कि गवर्नमेंट जो है अपनी मर्जी से फिर नहीं कर पाती ये काम, बिकॉज दे नो दैट दे मे बी आज दे विल बी आज इन द पार्लियामेंट सेशन अबाउट देयर वर्क. राइट, सो पार्लियामेंट कैन सीक इंफॉर्मेशन अबाउट एनी मैटर. पार्लियामेंट के पास इतनी पावर होती है कि जो गवर्नमेंट है उससे किसी भी मैटर पर इंफॉर्मेशन ली जा सकती है. सी पार्लियामेंट जो है इट इज द मेंबर्स. राइट, पार्लियामेंट जो है हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो मेंबर्स हैं जो मिलकर पार्लियामेंट बनाते हैं. राइट, फर्दर डिविजन्स जो हैं हमारे पार्लियामेंट के, दिस यू हैव ऑलरेडी डन इन योर प्रीवियस क्लासेस. राइट, दैट देयर आर टू हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट. See, we also know that the parliament, it plays a very, very central role in the modern democracies. Right? So what happens? The larger countries, see, as far as agar smaller countries ki baat kare, to unhe itne zyada divisions ki zarurat nahi padti hai. Itne zyada divisions ki zarurat hame tab padti hai when the country is large. So the country like India, it is very, very large. So there is necessity to divide the role and powers of the parliament in two parts. Right? So, hamari country mein bhi isse two parts mein divide kiya gaya hai. One is the, they are known as the normally chambers or houses. So, ek house jo hota hai parliament ka, that is normally directly elected by the people and exercise the real power on behalf of the people. तो यहाँ पे आप बड़ी क्लियरली आप इसको गेस कर सकते हैं कि हियर वी आर टॉकिंग अबाउट द लोकसभा. राइट, विच इज यूजुअली, विच इज नॉर्मली हमारे कंट्री में तो इट इज डायरेक्टली इलेक्टेड बाय द पीपल. सेकेंड हाउस जो होता है दैट इज यूजुअली इलेक्टेड इनडायरेक्टली एंड परफॉर्म्स सम स्पेशल फंक्शंस. सो यहां भी आप गेस कर सकते हैं कि वी आर टॉकिंग अबाउट राज्यसभा हियर. And the most common work for the second house is to look after the interest of various states, regions or federal units. So, यहाँ पर राज्यसभा का जो major काम होता है वो भी states का welfare देखना है या फिर जो हमारे और lower governments हैं उनके बारे में देखना है. राइट, क्योंकि जो लोकसभा होगी ना या जो दूसरा फर्स्ट हाउस होगा जो डायरेक्टली इलेक्टेड होता है दैट टेक्स केयर ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द नेशन एज अ सिंगल यूनिट. इट टेक्स केयर ऑफ द इंटरेस्ट ऑफ द एंटायर नेशन एज अ सिंगल यूनिट. जो सेकेंड हाउस होता है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है टू लुक आफ्टर द इंटरेस्ट ऑफ डिफरेंट स्टेट्स एंड रीजन्स. राइट, एनी हाउ हमारी कंट्री में जो दो हाउसेस हैं दीज आर द लोकसभा एंड द राज्यसभा. इसमें जो राज्यसभा है इट इज ऑल्सो नोन एज द काउंसिल ऑफ स्टेट्स. इट इज ऑल्सो नोन एज द अपर हाउस. एंड जो लोकसभा है इट इज ऑल्सो नोन एज द हाउस ऑफ द पीपल. इट इज ऑल्सो नोन एज द लोअर हाउस. सो जब आप ये अपर हाउस और लोअर हाउस पढ़ रहे हैं तो आपको शायद कहीं पे लग रहा होगा कि राज्यसभा जो है अपर हाउस है तो इसकी पावर्स बहुत ज्यादा होंगी, दैट इट मस्ट बी मोर पावरफुल. बट विच हाउस इज मोर पावरफुल वी विल टॉक अबाउट इट लेटर. राइट, सो द प्रेसिडेंट इज ऑफ इंडिया इज अ पार्ट ऑफ द पार्लियामेंट ऑल्दो शी इज नॉट अ मेंबर ऑफ ईदर हाउस. प्रेसिडेंट जो है वो पार्लियामेंट का पार्ट होता है लेकिन वो किसी भी हाउस का मेंबर नहीं होता है. ना वो लोकसभा का मेंबर होता है ना वो राज्यसभा का मेंबर होता है. एंड दैट इज द रीजन कि जब भी कोई बिल पास करना होता है या लॉ बनाना होता है तो उसके लिए प्रेसिडेंट की एसेंट जो है वो जरूरी होती है. बिकॉज प्रेसिडेंट जो है वो न्यूट्रल होता है, ही डज नॉट बिलोंग टू एनी ऑफ द हाउस. तो इसीलिए उनकी एक एसेंस से ही आप कह सकते हैं उनकी मर्जी से ही या उनकी परमिशन से ही कोई बिल जो है वो लॉ बनाया जाता है. क्यों? क्योंकि वो किसी भी
ग्रुप का किसी भी हाउस को बिलोंग नहीं करते हैं तो वो न्यूट्रल होते हैं. सो इट इज बिलीव दैट ही विल बी आई मीन इम्पार्शियल फॉर बाय टेकिंग द डिसीजन राइट. सो दिस ऑलरेडी वी हैव डन इन द प्रीवियस क्लासेस राइट. अब जब हम लोग हमने पिछली क्लासेस में ये कुछ पढ़ा हुआ था दैट व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ द मेंबर्स राइट. अब टोटल मेंबर ऑफ नंबर ऑफ मेंबर्स जो हैं इट इज 545 इन लोकसभा, इट इज 250 इन द राज्यसभा राइट. एंड देन इज योर हु इलेक्ट्स अ मेंबर्स, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हियर. Here, the members of Lok Sabha are directly elected by the people. They are directly elected by the people. And as far as Rajya Sabha is concerned, iske jo members hote hain, that are indirectly elected by the people. How? Inhe elect karte hain members of Legislative Assembly of different states. राइट. जो एमएलएज होते हैं या मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली जो होते हैं स्टेट्स के, वो राज्यसभा के मेंबर्स को इलेक्ट करते हैं. सो राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं दे आर इनडायरेक्टली इलेक्टेड बाय वी पीपल. देन व्हाट इज द लेंथ ऑफ द टर्म, लेंथ ऑफ द टर्म या आप कह सकते हैं टेन्योर क्या होता है इसका. इसका टेन्योर जो होता है दैट इज लोकसभा का टेन्योर होता है 5 years का, उसकी टर्म जो होती है दैट इज ऑफ 5 years, और राज्यसभा की जो का जो टेन्योर होता है दैट इज 6 years राइट. और जो वाइस प्रेसिडेंट होता है वो राज्यसभा का स्पीकर होता है. कैन द हाउस बी डिसॉल्व्ड और इट्स परमानेंट, जो दोनों हाउसेस हैं ये परमानेंट नहीं होते हैं. दे कैन बी डिसॉल्व्ड इन केस ऑफ any of the national emergency right. ab jaise maine bataya aapko laga hoga ki which house is more powerful. so jab hame lagta hai ki jo rajya sabha hai wo upper house hai to shayad upper chamber hai to shayad it may be having more of the powers, but it is not like that. lok sabha is more powerful than the rajya sabha. how it is there? No doubt, Rajya Sabha has been given some special powers, but major jo decisions hain that are taken by the Lok Sabha, and Lok Sabha enjoys greater power than the Rajya Sabha. How it is there? Any ordinary law needs to be passed by both the houses. कोई भी जो आम law बनाना है वो दोनों ही houses में से pass होना उसका बहुत जरूरी होता है. लेकिन if there is any difference between the two houses on the decision, agar decision jo hai dono houses ka alag hai, to in that case a final decision is taken in a joint session. Jo students gaye the wahan par parliament mein, they must have seen ki wahan par ek room jo hai, ek hall jo hai wo Lok Sabha ke session ke liye, ek hall wahan par Rajya Sabha ke session ke liye, aur ek hall hai jahan par joint session hota hai. लोकसभा और राज्यसभा का जॉइंट सेशन होता है राइट. सो वो इसलिए होता है कि कई बार अगर डिसीजंस जो है डिफर कर जाते हैं तो इन दैट केस जॉइंट सेशन इज हेल्ड जहां पर बोथ द मेंबर्स ऑफ बोथ द हाउसेस सिट टुगेदर. अब यहां पर क्योंकि लोकसभा के मेंबर्स ऑलरेडी ज्यादा हैं, 545 मेंबर्स हैं और यहाँ पे राज्यसभा के सिर्फ 250 हैं, तो नॉर्मली जो लोकसभा का डिसीजन होता है वो ही ज्यादा प्रिवेल करता है या वही माना जाता है, क्योंकि लोकसभा में ऑलरेडी मेंबर्स ज्यादा हैं, क्योंकि सिंपल मेजोरिटी मांगी जाएगी और लोकसभा में ऑलरेडी लोग ज्यादा हैं तो द डिसीजन टेकन बाय द लोकसभा नॉर्मली प्रिवेल्स. सेकेंड थिंग, लोकसभा एक्सरसाइज मोर पावर्स इन मनी मैटर्स. ओनली लोकसभा कैन पास द बजट ऑफ द गवर्नमेंट और एनी अदर मनी रिलेटेड लॉ, और राज्यसभा कैन नॉट रिजेक्ट दैट बजट और द मनी मैटर और मनी रिलेटेड लॉ.
राज्यसभा कैन ओनली डिले इट टू 14 डेज और इट कैन ओनली सजेस्ट चेंजेस बट इट कैन नॉट रिजेक्ट. एंड इफ दैट बिल हैज बीन सेंट टू राज्यसभा एंड राज्यसभा हैज नॉट रिटर्न्ड इट बैक विद इन 14 डेज, तो ये माना जाता है दैट राज्यसभा हैज अप्रूव्ड इट. राइट, सो अगर राज्यसभा कोई चेंजेस सजेस्ट भी करती है कि सम चेंजेस हैज टू बी देयर इन दिस लॉ एंड सो ऑन, देन इट इज अगेन द विल ऑफ द लोकसभा वेदर टू एक्सेप्ट दैट चेंजेस और नॉट. देयर इज नो कंपल्शन ऑन द लोकसभा टू एक्सेप्ट दोस चेंजेस. सो इन मनी मैटर्स द लोकसभा एक्सरसाइज मोर पावर्स. थर्ड वन, मोस्ट इंपॉर्टेंटली, द लोकसभा कंट्रोल्स द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. राइट, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं उनके ऊपर पूरा कंट्रोल होता है लोकसभा का. ओनली अ पर्सन हु एंजॉयज द सपोर्ट ऑफ द मेजॉरिटी ऑफ द मेंबर्स इन द लोकसभा इज अपॉइंटेड द प्राइम मिनिस्टर. वो ही पर्सन जो है वो प्राइम मिनिस्टर बन सकता है हु एंजॉयज द सपोर्ट ऑफ द मेजॉरिटी ऑफ मेंबर्स इन द लोकसभा. अगर जो मेजॉरिटी ऑफ लोकसभा मेंबर्स या मैक्सिमम ऑफ लोकसभा मेंबर्स इफ दे से दैट दे हैव नो कॉन्फिडेंस इन द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, इन दैट केस ऑल मिनिस्टर्स इंक्लूडिंग द प्राइम मिनिस्टर हैव टू क्विट. राइट, अगर लोकसभा के मैक्सिमम या मेजॉरिटी ऑफ मेंबर्स ये कह देते हैं कि उन्हें काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, जितने भी मिनिस्टर्स हैं हमारे, आप ये कह सकते हैं जितने भी जिनके पास डिपार्टमेंट्स हैं, पोर्टफोलियोज हैं, राइट, कि अगर उनमें कॉन्फिडेंस नहीं है तो ऐसे में सब मिनिस्टर्स को प्लस प्राइम मिनिस्टर को अपनी अपनी पोस्ट से रिजाइन करना पड़ता है और राज्यसभा में ऐसा ऐसी कोई भी पावर नहीं है. राइट, सो इस बेस पे हम कह सकते हैं कि जो लोकसभा है दैट इज हैविंग मोर पावर्स. एनी हाउ, ये जो भी हमने प्रोसेस बताया था कि नो कॉन्फिडेंस, इसे कहा जाता है नो कॉन्फिडेंस मोशन. राइट, सो इसमें क्या होता है कि सिंपली द पार्लियामेंट हैज टू पास दिस नो कॉन्फिडेंस मोशन विद द मेजॉरिटी ऑफ द लोकसभा मेंबर्स जस्ट सेइंग दैट दे हैव नो कॉन्फिडेंस इन द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. सो इन दैट केस इमीडिएटली द प्राइम मिनिस्टर एंड ऑल मिनिस्टर्स हैव टू रिजाइन एंड अ न्यू मिनिस्ट्री विल बी फॉर्म्ड. राइट, ईदर they will again prove their majority, either the prime minister will again prove its majority, his majority, or a new ministry will be formed. So here we can simply say ki jo lok sabha hai wo kitna zyada control karti hai hamari country ko. Rajya sabha jo hai that is having a very very, you can say, nominal powers. Major powers lies in the hands of lok sabha. Right, so that is the more powerful house of the parliament. Right, so tomorrow we will just talk about the executives or the political executives that are there in our country.